जालोरियों के पास रामदेव जी का प्रसिद्ध मंदिर, ये देखिए यहाँ से बहुत सारे बढ़िया व्यू है, देखने लायक है। ये पूरा जोधपुर दिखाई देता है। ये देखिए ये जोधपुर का नज़ारा, इधर मेहरानगढ़ है, ये मसूरिया पहाड़ी, ये व्यू देखिए शानदार, घूमने का बहुत ही मज़ा आएगा। बाबा रामदेव जी के दर्शन भी हो जाएंगे। अदरशिला मंदिर है ये।